इसीलिए मैं मूवीज पर भरोसा नहीं करता, क्योंकि ये देखो मूवीज में जब किसी के उल्टी करने की आवाज निकालनी होती है तब वो पैकेट फूड का इस्तेमाल करते हैं। अब ये देखो मूवीज में जब हड्डियां कुचलने की आवाज निकालनी होती है तो वो शिमला मिर्च का इस्तेमाल करते हैं। और मूवीज में जब बर्फ पे चलने की आवाज निकालनी होती है तब वो ऐसे निकालते हैं। Lump charcoal for snow. It's got like all the cracking. एक सेकंड